नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन शिमला के बारे में और क्लरिकल के बारे में। क्लरिकल की जो कि 12 पोस्ट है, यहाँ पे देखिए HPPSC शिमला के रिटन टेस्ट के रिजल्ट में यहाँ पे कितने कैंडिडेट को बुलाया गया टाइपिंग टेस्ट के लिए और कितने कैंडिडेट ने रिटन टेस्ट यहाँ पे क्वालिफाई किया है। यहाँ पे देखिए क्लास 3 के लिए है, नॉन गेजेटेड पोस्टेड है ये पोस्ट है। ये MCQ टाइप जो टेस्ट था ऑब्जेक्टिव टाइप, वो 28 अप्रैल को हुआ है। इसका 10:30 बजे से 12 बजे तक हुआ है यहाँ पे देखिए सुबह। और यहाँ पे देखिए जो कि जनरल की 7 है, जनरल BPL की 1 और SC की 2 और OBC की 2 पोस्ट है। और यहाँ पे देखिए 3 जनवरी को एडवर्टाइजमेंट आई थी, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और यहाँ पे देखिए अब द कैंडिडेट विद फॉलोइंग रोल नंबर्स हैव बीन डिक्लेयर क्वालिफाइड टू सेट एग्जामिनेशन ऑफ फेयर इन टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर सब्जेक्टेड टू फुलफिलमेंट ऑफ एलिजिबिलिटी कंडीशन ऑफ द कंसर्न पोस्ट, यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे देखिए पहले जनरल कैटेगरी के लिए जो 7 पोस्ट हैं उनके लिए 143 कैंडिडेट्स को बुलाया गया है, जो कि टाइप राइटिंग टेस्ट होगा, कंप्यूटर पे होगा। यहाँ पे देखिए 101 रो स्टार्टिंग में और रोल नंबर 14 से लेके यहाँ पे देखिए 4060 1377 रोल नंबर तक यहाँ पे देख सकते हैं आप आराम से। उसके बाद यहाँ पे बाकी नीचे वाली रो में भी रोल नंबर टोटली है 143 कैंडिडेट है, जो कि जनरल कैटेगरी के हैं। सिर्फ जनरल ओपन से, जनरल BPL के अलग से 1:20 से कैंडिडेट बुलाया गया। एक पोस्ट के लिए 20 कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। यहाँ पे देखिए 7 पोस्ट है तो 140 कैंडिडेट को बुलाया गया है। और यहाँ पे SC/HP 2 पोस्ट है तो 40 कैंडिडेट यहाँ पे देखिए। यहाँ पे रोल नंबर देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप आराम से अपने अपने और यहाँ पे देखिए OBC ऑफ HP, यहाँ पे 41 कैंडिडेट है। ये 101,159 से यहाँ पे देखिए रोल नंबर आगे पीछे हो सकते हैं। यहाँ पे तो सीरियल वाइज ही है, बट कैटेगरी वाइज अलग अलग हो सकते हैं क्योंकि रोल नंबर अलॉट अलग तरीके से हुए और यहाँ पे कैटेगरी वाइज दिए गए हैं। 41 कैंडिडेट है और यहाँ से BPL के 20 कैंडिडेट है, 1 पोस्ट है। और OBC की HP की 2 पोस्ट थी। यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से दिया पे क्वालिफाइड कैंडिडेट आर एडवाइज टू सबमिट। आपको अपने डॉक्यूमेंट है जो भी आपने भरे हैं और जो कि फॉर्म की कॉपी है उसको प्रिंट आउट लेके जाना है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन बोर्ड हमीरपुर जब आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए बताया गया जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, जितने भी डॉक्यूमेंट है आपके पास, वो सारे के सारे ले जाने हैं और वहाँ पे सबमिट करने हैं। अब यहाँ पे देखिए अटेस्टेड कॉपीज ऑफ रिक्वेस्टेड डॉक्यूमेंट अलॉन्ग विद द कैंडिडेट क्वालिफाइड कैंडिडेट आर एडवाइज टू सबमिट सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज ऑफ रिक्वेस्ट डॉक्यूमेंट अलॉन्ग विद प्रिंट विद। यहाँ पे देखिए वेबसाइट पे नोटिस लग जाएगा ये आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट करने हैं, तो वो आपको डॉक्यूमेंट ले जाने हैं और साथ में आपका वो टाइपिंग टेस्ट की डेट भी आ जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।